यदि आपको क्रॉनिक कफ की समस्या हो, आपकी खांसी सूखी हो, बलगम ड्राई हो गया हो, तो घरेलू तरीके से आप इसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए आप 3 से 4 लौंग को 4 से 5 काली मिर्च और 5 से 6 पत्ते तुलसी का सबको एक साथ पीस लीजिए और उसमें 1 चम्मच शहद मिला के इसे सुबह सुबह खाली पेट लीजिए। 2 से 3 दिन लेने के बाद आपको काफ़ी राहत मिलने लगेगा, आपको खांसी में आराम आने लगेगा।